दिन जंगल में बिल्ली को एक मीठा फल मिला। तभी बंदर आया और बोला, मुझे भी चखने दो। बिल्ली ने मना किया तो बंदर ने चालाकी से बिल्ली से फल ले लिया और पेड़ पर चढ़ गया और फिर एक फल गिराया। दोनों ने हंसते हुए साथ साथ फल खाया और दोस्त बन गए। उस दिन बिल्ली ने सीखा कि बांटने से खुशी बढ़ती है और बंदर ने सीखा कि चोरी नहीं, मिलजुल कर रहना अच्छा है। अब लाइक, सब्सक्राइब कर लो।